जी राधे राधे की हाल चाल। मैं आपका अपना पटेल भाव एक और नए ब्लॉग में आपका स्वागत करता हूँ। अभी सो के उठा हूँ, टाइम हो रहा है 10:30 बज रहे हैं लगता है ना। और आज इधर बहुत धूप निकली है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ बैक कैमरे में कर है ना। और बताइए की हाल चाल है ना। अब मैं जाऊँगा, कुछ खाऊँगा पीऊँगा, देखता हूँ क्या बना है, फिर आपको मिलता हूँ खाने के बाद। ठीक, बिना ब्रश किए खाऊंगा, खाने के बाद ब्रश करूँगा, है ना। ठीक है। आज का मौसम देखिए, एकदम धूप निकली है कड़क वाली। ये देखिए एक कबूतर रहता है ये, देखिए पोहा खाऊंगा, खाने के बाद आपको मिलता हूँ क्या सीन है आज का, है ना। ठीक है। यार बॉक्सी भाई लोग आ गए यहाँ, लेट आए, शाम को आए। ओहो चाल चाल लोग आ रही। राधे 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 राधे। रख ले पहले, कहाँ है ऊँटा? ये तुम लोग क्यों दे दिए? इसको रख लेना था ना। ठीक है मैं रख के आ रहा, ठीक है ना। बैठा पीछे देख कर, कैसी कर रही है? हाँ ठीक कर रही है, बढ़िया सुनाई दे रही है। ठीक कर रही है, बहुत सस्ती कर रही नहीं। नहीं यादव को बता भी ये गड्ढे का हट जाएगा तो कितनी देर करेगी? बहुत भयंकर करेगी, बहुत बहुत लाउड। ओल्ड वाले ये लाउड हो जाएगा। ओल्ड मॉडल से ना करेगी, करेगी बात मान। वो G2 इंजन की बात कर रहा है। जाम लगा है, एक वीडियो में जाम नहीं दिख रहा है लेकिन जाम है। ये देखिए दिया है उसको। नबे प्यारी कर रही है। अभी साइलेंसर लगा है जब इतना प्यारी कर रही है। नॉर्मल वाला कैथलिक कन्वर्टर अभी कंपनी वाला ही लगा है। अब जा रही है देखिए। जल्दी चलो, घर है। कल मैं चला जाऊंगा गाँव यार। हाँ कब आएगा? आऊंगा अब 1-2 महीने बाद। याद आएगी यार से। हो गया, अब क्या करूंगा। बॉक्सी तुम कहाँ जा रहे? हाँ मैं इलाहाबाद। इलाहाबाद जाएगा। प्रिंस तू? मैं तो अपने फार्म हाउस में मुंबई जाएगा तू? तो जाऊंगा हम लोग मुंबई, लेकिन अभी 1 महीने तक के लिए थोड़ा फार्म हाउस में व्यस्त रहूंगा। हाँ। और यादव? यादव मेरे साथ रहेगा, वो मेरा कर्मचारी है। अच्छा कितनी पेमेंट देता है? 20,000। 20,000 महीना? हाँ तो बहुत दे रहा है इसके हिसाब से। और इसके हिसाब से बहुत दे रहा है। तू मेरे को धरवे ज्यादा कुछ नहीं करते, बस थोड़ी भैंस है तो अहिर यादव ऐसे भी है। हाँ उनको नहला देता है क्या? नहलाता है और सफाई करता है। मेरे यहाँ गाय है, गाय को भी नहला देगा। अन्याय हो रहा है। दूध भी निकालता है तू? दूध भी निकालता है, मठा सब निकाल लेता है। घी वो सब। हाँ खीर बना लेता है वे। तू तो फेस दिखाई नहीं रहा है, इधर ब्लॉग दिखाऊंगा जब मैं जानेंगे पब्लिक। बैग ना हो भाई, करके बना लेना ये यादव, ये है प्रिंस, यादव रॉक्सी कहते हैं। बोलेगा मैं यादव हूँ भाई ना वे। यादव रॉक्सी कहते हैं।
तो पैर एकदम जानते कहाँ था, ठीक है, चल। एकदम रखा जैसी जमीन में, वैसे ही वो यादव का पैर ठीक है एकदम भाई, आड़ा राधे हुआ। राधे, मिलता हूँ 2 महीने बाद एक फ्रेंच भाई। कितना लियो? अच्छा ठीक है चलो, ठीक चल। आराम से आना, गाड़ी धीम चलाना, यही है राय। ठीक है अरे यार मेरे पास नहीं है। तीसरे गियर में भी ठीक है बाय। ये बात सुनिए, ये हाँ जी आज मैं अभी घर आ गया, गेट ही मार कर। कितनी गर्मी है अंदर, ये ऊपर वाला है ना इसलिए यहाँ गर्मी है। अब आप लोग बताइए कि हालचाल। अब घूम भाग के मैं आ गया हूँ, अब कल निकल लूँगा गाँव। तो आज का ज्ञान ये, कल वाली वीडियो में ज्ञान देना ही भूल गया था। आज का ज्ञान ये है कि कभी भी जो करना है अभी करो, कभी भी कल नहीं आता है ना। जैसे कि बहाने जो बनते रहेंगे कि ये है वो मेरे पास ये नहीं है, कल से चालू करूँगा जब मेरे पास पूरा एकदम फुलफिल हो जाएगा नीड। लेकिन ये नहीं, जो आज है उसी में अभी स्टार्ट करो वही होगा। जितने भी आज बड़े लोग हैं, सक्सेसफुल लोग हैं, वो अपनी कभी ना कभी अपने डाउनफॉल में स्टार्ट किए होंगे, जब आज हुआ बने हैं, समझ रहे हैं। तो आपको यही बोल रहा हूँ कि आप भी चालू करिए, कुछ भी कर रहे हैं आप अपने काम में 100% दो, जब आपको रिटर्न में उसका 2 गुना मिलेगा। टाइम लगेगा लेकिन मिलेगा ज़रूर, है ना। ठीक है चलिए, आज का ब्लॉग यहीं एंड करता हूँ। अपना ख्याल रखो, गर्मी पड़ने लगी है ना। ठीक है, बाय बाय, राधे राधे।